अपना बना ले मुझे अपना बना ले पिया अपना बना ले पिया अपना बना ले पिया दिल के नगर में शहर तू बसा ले पिया Everyone, I'm Saili and I'm going to teach you Apna Banale song from Bhediya movie in this tutorial. Let's begin. Quick lesson overview, GCEA standard tuning. Use capo on the second fret and let's jump into the chords. हमें टोटल पांच कॉर्ड्स लगने वाले हैं थ्रू आउट द सॉन्ग. लेट्स सी देम वन बाय वन. फर्स्ट कॉर्ड इज सी कॉर्ड. टू प्ले सी कॉर्ड, प्लेस योर रिंग फिंगर ऑन थर्ड फ्रेट फर्स्ट स्ट्रिंग. नेक्स्ट इज ई माइनर कॉर्ड. टू प्ले ई माइनर, प्लेस योर इंडेक्स फिंगर ऑन सेकेंड फ्रेट फर्स्ट स्ट्रिंग, मिडिल फिंगर ऑन थर्ड फ्रेट सेकेंड स्ट्रिंग एंड रिंग फिंगर ऑन फोर्थ फ्रेट थर्ड स्ट्रिंग. नेक्स्ट वन इज जी कॉर्ड. टू प्ले जी कॉर्ड, मेक अ पीस साइन. Keep these fingers on 2nd fret 1st and 3rd string respectively and your ring finger on 3rd fret 2nd string. Next chord is D chord. To play D chord, all your these fingers, these three fingers, you have to keep them on 2nd fret 4th, 3rd and 2nd string respectively. That's your D chord. And last chord is A minor chord. To play A minor chord, keep your middle finger on 2nd fret 4th string. Strumming pattern dekhte hai. Strumming pattern kuch is tarah hai. Down, up mute, down, up mute, down. Okay, ab aap को अगर म्यूट नहीं आता है तो उसके जगह आप अप स्ट्रम भी यूज़ कर सकते हो. तो अल्टरनेटिव बनता है डाउन अप अप डाउन अप अप डाउन. लेट्स ब्रेक दिस पैटर्न डाउन विथ म्यूट फर्स्ट और विदाउट म्यूट इज़ ईजी. आपको बस अप बजाना है. तो म्यूट के लिए आपको क्या करना है, आपको टैप करना है ऑन द स्ट्रिंग्स. तो डाउन अप म्यूट, डाउन अप म्यूट, डाउन अप करने के बाद जो साउंड आ रहा है, दिस साउंड यू हैव टू स्टॉप इट बाय टैपिंग योर पाम लाइटली ऑन द स्ट्रिंग्स. ओके, लाइटली टैप करना है. सो डाउन अप म्यूट, डाउन अप म्यूट, डाउन वंस अगेन, डाउन अप म्यूट, डाउन अप म्यूट, डाउन. और अगर आपको ये स्ट्रमिंग पैटर्न यूज नहीं करना है, आप म्यूट को अप स्ट्रम से रिप्लेस कर सकते हो. And it will sound down, up, up, down, up, up, down. Once again, down, up, up, down, up, up, down. And that's the strumming pattern. Let's see the chord progressions one by one. First chord progression is E minor, D. Second chord progression is D, E minor. Third chord progression is D, C. Fourth chord progression is G, C, A minor, D. Next chord progression, I guess it's fifth one. Yeah, it is fifth one. E minor, C. And last chord progression is E minor, A minor, D, G. फॉर द सॉन्ग फ्लो लेट्स कवर द कोरस पार्ट फर्स्ट. उसमें आधा सॉन्ग हो जाता है हमारा. तो कोरस पार्ट के लिए हमें फर्स्ट कॉर्ड प्रोग्रेशन यूज करना है विच इज ई माइनर डी. और ई माइनर डी हर एक लाइन पे आएगा. आपको वो बजाना है तीन बार और फोर्थ टाइम जब आप बजाओगे तब आपको सी एड करना है इन द कॉर्ड प्रोग्रेशन. लेट्स सी हाउ दैट गोज. अपना बना ले पिया, अपना बना ले पिया, अपना बना ले मुझे अपना बना ले पिया, अपना बना ले पिया, अपना बना ले पिया, दिल के नगर में शहर तू बसा ले पिया.
गॉट इट। तो यहाँ पे हमने सी में एंड किया। कीप इन माइंड हर एक कॉर्ड पे हम पूरा स्ट्रमिंग पैटर्न बजा रहे ई माइनर डी एक्सेप्ट द लास्ट लाइन। लास्ट लाइन में कैसे हो रहा है देखो, ई माइनर पे पूरा स्ट्रमिंग पैटर्न आप बजाओगे दिल के नगर में, बट डी एंड सी में आपका स्ट्रमिंग पैटर्न डिवाइड होगा। तो इट गोज समथिंग लाइक शहर टू डाउन अप म्यूट ऑन डी एंड रेस्ट ऑफ द स्ट्रमिंग पैटर्न ऑन सी। बसा ले पिया डाउन अप म्यूट डाउन। ओके, तो ये हो गया हमारा कोरस पार्ट कंप्लीट। लेट्स गो टू द फर्स्ट वर्स। फर्स्ट वर्स का आधा जो पार्ट है वो सेम है सेकेंड वर्स की तरह, मेलेडी वाइज बोल रही हूँ मैं, थोड़ा सा डिफरेंस है तो हम दोनों वर्स कवर करेंगे। लेट्स गो विद द फर्स्ट वर्स फॉर नाउ। फर्स्ट वर्स अगेन स्टार्ट्स विथ द फर्स्ट कॉर्ड प्रोग्रेशन विच इज ई माइनर एंड डी। तो पहले जो दो लाइन है उसमें ई माइनर डी और एंड करना है विथ ई माइनर कॉर्ड। दिस इज हाउ इट विल गो। मेरा कोई ना हो के भी कुछ लगे, तू मेरा कोई ना हो के भी कुछ लगे। नाउ नोटिस मैंने सॉन्ग कहाँ से शुरू किया है। डाउन अप म्यूट डाउन अप म्यूट डाउन डाउन अप म्यूट तू मेरा कोई ना। ओके, सो कीप दैट थिंग इन माइंड कि सॉन्ग थोड़ा सा अलग जगह स्टार्ट हो रहा है while strumming. Moving on to the next part of the verse, we are going to use second and third chord progression. So D, E minor, D, C. इसमें पूरा line cover होगा और same chord progression, I mean same pattern आपको second line में बजाना है. तो second chord progression and then third chord progression sequence में. So this is how it will go. और नेक्स्ट जो लाइन है वहाँ पे हम फोर्थ कॉर्ड प्रोग्रेशन यूज करेंगे विच इज जी सी ए माइनर डी, और वो लाइन कुछ इस तरह आएगा। समझ के भी ना समझ भी सकूं। आई एम एंडिंग द स्ट्रमिंग पैटर्न ऑन ए माइनर कॉर्ड बट डी कॉर्ड पे मैं बस डाउन स्ट्रम कर रही हूँ। ओके, तो स्ट्रमिंग पैटर्न देखते कैसे डिवाइड हो रहा है इन बिटवीन द कॉर्ड्स। समझ के भी यहाँ पे डाउन अप म्यूट डाउन आएगा स्विचिंग टू द सी कॉर्ड ना डाउन अप म्यूट और रेस्ट ऑफ द स्ट्रमिंग पैटर्न ऑन ए माइनर ना समझ में सकूं डी पे डाउन गेटिंग एंड देन द मेलोडी इज काइंड ऑफ सेम जो शुरुआत में थी तो वहाँ पे आपको यूज करना है डी E minor chord progression. This is how it will go. Saveron ka mere tu suraj lage tu mera koi na hoke bhi kuch lage tu mera koi na hoke bhi kuch lage tu mera koi na hoke bhi kuch lage. And then we move to the chorus part, जो हमने already cover किया है. Let's see the second verse, क्योंकि उसके initial शुरुआत के जो lines है उनका melody अलग है. Second verse के शुरुआत में हम use करेंगे E minor C chord progression twice. उसमें हमारा first line cover होता है. So this is how it will sound. छूने से तेरे हाथ यहाँ तक क्लियर। देन वी आर गोइंग टू यूज आर लास्ट कॉर्ड प्रोग्रेशन विच इज ई माइनर ए माइनर डी जी, और उसमें हमारा सेकेंड लाइन कवर होता है। इट विल साउंड लाइक दिस। फिकर तो को रंग लगे। अगेन बैक टू द फिफ्थ कॉर्ड प्रोग्रेशन ई माइनर सी प्लेइंग इट ट्वाइस। तेरी दिशा में से मेरे, और नेक्स्ट लाइन पे हम यूज करेंगे ई माइनर डी आर फर्स्ट कॉर्ड प्रोग्रेशन। सो दिस इज हाउ इट विल साउंड। पैरों को पंख लगे
बैक टू दी कोरस, बट यहाँ पे लिरिक्स अलग है, मेलेडी सेम है तो कॉर्ड्स भी सेम रहेंगे. सो आई एम जस्ट गोइंग टू प्ले द रेस्ट ऑफ द पार्ट. पैरों को पंख लगे लगे, तू मेरा कोई ना होके भी कुछ लगे. एंड बैक टू द कोरस विच वी हैव ऑलरेडी कवर्ड. तो ये है पूरा सॉन्ग फ्लो. अपना बना ले पिया फॉर यू. आई लिटरली प्रिपेयर्ड द होल सॉन्ग इन एन आवर. आई होप यू एंजॉयड इट, एंड इफ यू डिड मेक श्योर यू हिट द लाइक, सब्सक्राइब करना मत भूलना. एंड लेट्स सी यू गाइस इन द नेक्स्ट वन. अंटिल देन, लव एंड पॉजिटिव वाइब्स. बाय.